दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप किस तरह से बड़ी सफाई के साथ आप अपने वुलेन्स कपड़े को धो सकते हैं वॉशिंग मशीन में। यहाँ आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा गंदगी लगा हुआ है हमारे वुलेन कपड़े में। और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स कि आप जिससे बड़ी आसानी से अपने कपड़ों को धो सकते हैं। मैं यहाँ 2 जैकेट धोने वाली हूँ। उसके लिए मैंने आधे बाल्टी से भी थोड़ा कम पानी लिया है। आप भी कोशिश करें कि एक बार में 2 से 3 जैकेट ही धोए और अलग अलग बैचेस बनाएं। मेरा मतलब है कि जितना भी रोया वाला वुलन स्वेटर है उसको अलग से धोए और हुडीज़ वाला जैकेट को अलग से धोए, क्योंकि स्वेटर का रोया हुडीज़ जैकेट पर चिपक जाएगा, जो हम बिल्कुल भी नहीं चाहते। और मैंने यहाँ एक ढक्कन पूरा इजी डाल दिया है। आप अपने हिसाब से इजी का मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं और पानी का भी क्वांटिटी कम ही रखने का कोशिश कर। यहाँ मैंने 2 हुडी जैकेट लिया है और अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। 15 मिनट्स तक इसे ऐसे रहने दें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो इस रेड बटन पर दबा के हमें सब्सक्राइब कर दे। दोस्तों, 15 मिनट्स हो गए हैं और अब जहाँ जहाँ टफ गंदगी है वहाँ मैं थोड़ा सा इजी को लगाकर रब कर दूंगी, क्योंकि वॉशिंग मशीन से सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिलता है, तो थोड़ी सी मेहनत हमें करनी पड़ेगी। दोस्तों, जो ये बाल्टी वाला तरीका है इससे आप इजी का बचत कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप वॉशिंग मशीन में धोते हैं तो वॉशिंग मशीन काफ़ी ज़्यादा पानी लेती है। अगर आप लो लेवल का भी पानी सेलेक्ट करते हैं तो भी वो 2 बाल्टी के करीब पानी लेती है। तो अगर आप डायरेक्टली लो लेवल में 2 जैकेट को धोएंगे तो आपको 2 से 3 ढक्कन इजी का डालना पड़ेगा, जो कि काफ़ी घाटे का सौदा है। अब हम इसे वॉशिंग मशीन में धोएंगे। दोस्तों, मेरे पास यहाँ वर्लपूल का फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे P7 प्रोग्राम है। P7 प्रोग्राम जो कि वुलेन्स है। मैं इस प्रोग्राम में अपने कपड़ों को नहीं धोऊंगी, क्योंकि इस प्रोग्राम में मीडियम लेवल का पानी ले लेता है, जिससे मेरे कपड़े अच्छे से साफ नहीं हो पाएंगे। पानी का क्वांटिटी काफी ज्यादा हो जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे जो लो लेवल का पानी है, मैं ये लो लेवल का पानी को चुनूंगी। अभी मैं आपको प्रोग्राम सेट करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं कर लेती हूँ पावर को ऑन। पावर ऑन होने के बाद हम यहाँ P1 प्रोग्राम जो है डेली, हम उसी को रहने देंगे। अब मैं यहाँ पे जो है, यहाँ वाटर लेवल है, अब मैं इसे कर दूंगी लो। आप देखिए हमने इसे लो कर लिया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप वुलन कपड़ों को अगर और अच्छी तरीके से साफ करना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि आप वार्म में अपने कपड़ों को धोए। तो मेरे पास यहाँ पे वार्म का ऑप्शन है, यहाँ वार्म कर दिया मैंने, तो पानी जो हो जाएगा वो वार्म हो जाएगा। और अब मैं कर दूंगी प्रोग्राम को स्टार्ट। यहां पे आ रहा है हमें 1 कप ऐड करने के लिए डिटर्जेंट। तो हम इसमें कोई भी डिटर्जेंट नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी 1 ढक्कन इजी अपने उस बाल्टी में डाला है। हम वही वाला पानी इसमें मिला देंगे। दोस्तों, हमने जो ये बाल्टी में डाला था अपना स्वेटर, उसे अब हम इसमें डाल देंगे। जो इसमें इजी वाला पानी है वो भी हम इसमें पूरा मिला देंगे। अब हम इसे पूरा डाल देते हैं इसमें। आपको इसी तरीके से डाल देना है। अब मैं लीड को कवर कर दूंगी, इसमें ऑलरेडी इजी मिला हुआ है। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमारा सोकिंग और वॉशिंग का काम खत्म हो चुका है। अब रिंस की बारी शुरू होने वाली है और ये जो मशीन है वो पानी निकाल रहा है, जो हमारा इजी वाला पानी था। अब ये फ्रेश पानी लेगा रिंस करने के लिए। तो इसमें हम एक ट्रिक को अपनाएंगे। वो ट्रिक मैंने आप लोगों को पहले भी अपने एक वीडियो में बताया है और इस वीडियो में भी हम वही ट्रिक को अपनाने वाले हैं। दोस्तों, हम कर देंगे पॉज। अब पॉज करने के बाद जो रिंस होना है, उस रिंस के लिए हम पानी का लेवल कर देंगे हाई। सी हमने कर दिया पानी का लेवल हाई। तो हाई वाटर लेने से, रिंस होने से काफी अच्छे तरीके से आपके कपड़े रिंस हो पाएंगे। और अब हम जो प्रोग्राम है उसे सिंपली होने देंगे और आपका प्रोग्राम जब ओवर हो जाएगा तो हो गया बस काम आपका। दोस्तों, देखिए हमारे स्वेटर धुल के तैयार है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से इसकी सफाई हुई है। बिल्कुल साफ हो चुका है, आप देख सकते हैं कहीं पर भी कोई गंदगी नहीं है। इनफैक्ट अंदर में भी आप देख सकते हैं काफी अच्छे से सब चीज इसका साफ हुआ है। काफी चमक रहा है हमारा जैकेट।